بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالخبيب ببريدة التابع لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالقصر اتنا عظيم رشتا بياروں کے خود بھوکی رہ لیں اور اپنی بھوکی بجائے اپنے بچوں کی فکر کریں ہاں ایسا ہی ہے واللہ ایسا ہی ہے دعو پوچھو کہ اس ماں نے تمہیں کیسے پالا ہے اور اگر تمہیں وہ سمجھ میں نہ آئے کہ ماں نے کیسے پالا ہے تو اپنی بیوی کو دیکھو کہ وہ تمہارے بچوں کو کیسے پال رہی ہے کہ جب اس کو پتا ہے کہ رب کائنات نے حکم دیا ہے رشتوں کو ملاؤ رشتوں کو جوڑو آپس میں رشتوں کو پختہ کرو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رشتے داری کو مضبوط کرو یہ اللہ کا حکم ہے قرآن میں بھی حکم ہے نبی کے فرمان میں بھی حکم ہے اور اسلام کے بنیادی ارکان کے ساتھ اس کا حکم دیا گیا ہے اس کے باوجود اگر کوئی اپنے رشتے دار سے قطع تعلقی کرتا ہے اس سے لڑتا ہے اس سے جھگڑتا ہے اس سے دور ہوتا ہے کہتے ہیں وہ کافر ہے حکم دے رہا ہے تمہیں اللہ عدل کا اور احسان کرنے کا وَإِيْتَاءِ ذِي الْقُرْبَى اور جو رشتے دار ہیں ان کو ادا کرنے کا ان کی جو ادائیگی تمہارے ذمہ ہے اس کو ادا کرنے کا اللہ رب العزت تمہیں حکم دیتا ہے وَتَصِلُ الرَّحِمِ اور صلہ رحمی کر رشتے داریوں کو قائم کر رشتے داری کو مضبوط کر رشتے داری کو جوڑ فرمایا اگر یہ کام تو کر لے گا تو جنت میں داخل ہو جائے گا اللہ کے نبی نے فرمایا جو کوئی تم میں سے چاہتا ہے کہ اس کے مال میں برکت ہو اس کے مال میں اضافہ ہو اس کی عمر کے اندر برکت ہو اس کی عمر کے اندر اضافہ ہو تو اللہ کے نبی نے فرمایا اس کو چاہیے کہ وہ رشتے داریوں کو چھو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ان الحمدللہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى قابل احترام دوستو عزیزو اور بزرگو آج اس محفل میں اس مجلس میں ایک انتہائی اہم مسئلے کی طرف آپ احباب کی توجہ دلانا ہے یہ مسئلہ ایک ایسا مسئلہ ہے
कि हम में से शायद ही कोई ऐसा हो, कोई घर ही ऐसा हो, कोई शख्स ही ऐसा हो कि जो इस मसला से दो चार ना हो। घर घर में ये मसाइल हैं, फ़र्द फ़र्द में ये मसाइल हैं, घर घर में इस वजह से परेशानियां हैं और ख़ानदान टूटे हुए और बिखरे हुए हैं। वो मसला है आपस में जो हमारे रिश्तेदारियां हैं, इन रिश्तेदारियों को कायम रखना, इन रिश्तेदारियों को जोड़ना, इन्हें टूटने से बचाना। इसके मुताल्लिक कुरान और हदीस में इतने नसूस हैं, इतने इसके मुताल्लिक अहकामात हैं इसको जोड़ने के और इसको टूटने से बचाने के लिए, कि अगर हम वो सारे नसूस को बयान करने लगें तो एक बड़ा लंबा वक्त दरकार होगा। इससे पहले कि मैं वो दलाइल पेश करूं, आप तमाम अहबाब से मैं ये गुजारिश करूंगा कि आपने पूरी तवज्जो के साथ बात को सुनना है और बात की गहराई में जाने की कोशिश कीजिएगा। हम बात को सुनते तो हैं लेकिन तवज्जो नहीं देते और उसकी गहराई में जाने की कोशिश नहीं करते। ये मसला कि जिस पर आज हम बात करने लगे हैं, जब आप कुरान और हदीस उसमें से आप जब अहकाम सुनेंगे तो पता चलेगा कि ये मामला इंतहाई अहम है, लेकिन हम लोगों ने अपनी सुस्ती और तसाहुल और जहालत की वजह से इसे नज़रअंदाज किया हुआ है। मेरे अजीज़ों, मौजू सिला रहमी। सिला रहमी का माना रिश्तों को जोड़ना, रिश्तों को मिलाना, रिश्तेदारी को कायम रखना। इसके हवाले से इस्लाम ने रिश्ता को वो मुअज़्ज़ज़ और बुलंद तरीन मकाम दिया है कि जो पूरी तारीख इंसानियत में किसी मजहब ने या किसी शरीयत ने वो मकाम और मर्तबा नहीं दिया, जो इस्लाम ने रिश्ते को मकाम और मर्तबा दिया है। इस्लाम में रिश्तों का पास रखने के लिए, रिश्तों का लिहाज रखने के लिए वसीयत की है, सिला रहमी के लिए तरगीब दिलाई है, और अगर रिश्तों को तोड़ा जाए तो उस पर सख्त वईद सुनाई है। रिश्ते के साथ इस्लाम का एजाज़ व इकराम का अंदाज़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस को पढ़ के होता है कि अगर आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस को सुन लें और उसमें अगर आप तदब्बुर कर लें और गौर कर लें तो शायद कोई कभी अपने रिश्तेदारों से अपने ताल्लुक को ना तोड़े, कभी कोई रिश्तेदारों से अलग ना हो, दूर ना हो, बोलचाल बंद ना करे, दिल में उनके खिलाफ नफरत और बुग़्ज़ ना रखे। अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस एक हदीस के अंदर ही गौर कर ले तो वो हदीस सही बुखारी के अंदर है और मैं आपको हदीसों के नंबर भी इंशाल्लाह बताऊंगा कि अगर आप जाकर ख़ुद उसका मुतालिया करना चाहें तो ख़ुद भी मुतालिया कर लें। सही बुखारी हदीस नंबर 5987 5987।
सही बुखारी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसके रावी हैं, रवायत करते हैं अनिल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इन्नल्लाह खलकल खल्क, कि बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मखलूक को तख्लीक किया। मखलूक को तख्लीक जब कर लिया हत्ता इदा फरगा मिन खल्क, यहाँ तक के जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मखलूक की तख्लीक से फारिग हुआ तो फरमाया क़ालत रहम, रहम रिश्तेदारी, इसने कहा यानी सिला रहमी ने, रहम रिश्तेदारी ने कहा, किससे कहा, अल्लाह ताला से कहा हादा मकामुल आयद बिका मिनल क़तिया, कि ऐ मेरे रब, ऐ मेरे अल्लाह, कतए रहमी से पनाह लेने के लिए ये तेरे यहाँ ये रहमत भरी जगह है, यानी रिश्तेदारी, इसका भी खालिक कौन है, ये भी मखलूक है, ये एक ताल्लुक जो हमारा आपस में है, इसको तख्लीक करने वाला कौन है, अल्लाह है। तो ये अल्लाह की बारगाह में खड़ी हुई तो फरमाया कि ये सिला रहमी, ये रिश्तेदारी, ये अल्लाह की बारगाह में खड़ी हुई और इसने कहा कि ऐ अल्लाह, तेरी यहाँ रहमत और तेरे फजलो करम के यहाँ इस रिश्तेदारी को काटने से यहाँ पर तेरे यहाँ पनाह है, यानी उसने पनाह चाही उस रिश्तेदारी ने कि मुझे तोड़ा ना जाए और मैं तेरी रहमत में पनाह मांगती हूँ, तेरे यहाँ पनाह चाहती हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ने जवाब दिया काला नाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि हाँ, ये मेरी रहमत भरी जगह इसके पनाह के लिए है। और उसके बाद अल्लाह ताला ने जवाब दिया अमा तरदीना अन असला मन वसला की व अक्ता मन कता की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सिला रहमी से ये कहा क्या तू इस बात पर राजी नहीं, क्या तू इस बात पर खुश नहीं कि जो तुझे जोड़ेगा मैं भी उसके साथ जुड़ूंगा, जो तुझे जोड़ेगा मैं उसे जोड़ूंगा और जो तुझे काटेगा मैं भी उसे काट दूंगा, क्या तू इस बात पर राजी नहीं है, क्या तू इस बात पर खुश नहीं है। काल अकबला या रब्बी, तो सिला रहमी ने कहा कि क्यों नहीं है मेरे रब, क्यों नहीं। अल्लाह ने जवाब दिया काल अफहलक, अल्लाह ने जवाब दिया कि ये एजाज़ ये इकराम तेरे लिए है, हमने इसको तेरे लिए ख़ास कर दिया है। यानी इस हदीस से ये बात समझ में आती है, अगर आप तदब्बुर कर लें और गौर कर लें कि अगर कोई रिश्तों को जोड़ता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी उसको जोड़ता है, उसका ताल्लुक अल्लाह से भी जुड़ता है, और अगर कोई इन रिश्तेदारियों को तोड़ता है तो रब ने उस मौके पर के जब इस मखलूक को तख्लीक किया उस मौके पर यह ऐलान कर दिया कि मैं भी उसके साथ तोड़ दूंगा, उसके साथ मेरा भी कोई ताल्लुक नहीं होगा जो तुझे तोड़ेगा। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस खालिक ने उस मालिक ने यह एहसास ये इकराम ये मकाम ये मर्तबा दिया है रिश्तेदारी को कि जिसे आज हम कोई अहमियत नहीं देते कि जिसके मुतालिक आज हम बड़े तसाहल और सुस्ती का शिकार हैं, हम छोटी छोटी बातों के ऊपर मामूली मामूली तलख कलामियों की वजह से कई कई साल हम आपस में बोलचाल को बंद कर देते हैं। अगर आपकी समझ में यह हदीस आ जाए
तो रब्बे काबा की कसम है कोई कभी अपने रिश्तेदार से दूर ना हो, कोई कभी अपने रिश्तेदार से अपने ताल्लुक ना तोड़े, अगर उसे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात समझ में आ जाए। और ये बात अल्लाह के नबी ने किससे नकल की है? अल्लाह रब्बुल इज्जत से। कि ये बात फरमाने वाला कौन है? अल्लाह है, जिसने आपको पैदा किया है, जिसने इस पूरी मखलूक को बनाया है, वो कह रहा है कि ऐ रिश्तेदारी, जो तुझे मिलाएगा मैं भी उसको मिलाऊंगा, और जो तुझे तोड़ेगा मैं भी उसको तोड़ दूंगा, और तेरे लिए ये मैंने मकाम और मर्तबा रखा है। यह है रिश्तेदारी का मकाम और मर्तबा, कि जो आज हमारी नजरों में बिल्कुल उसकी कोई वैल्यू और कोई अहमियत नहीं रह गई, लेकिन अल्लाह के यहां इसका मकाम और मर्तबा देख लीजिए कितना है। आगे देखें, कुरान हकीम में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस सिला रहमी का हुक्म दिया है, इस रिश्तेदारी का हक अदा करने का हुक्म दिया है। सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 26 में रब्बे कायनात इरशाद फरमाते हैं, वह आतिदल कुर्बा हक, कि जो करीबी तुम्हारे रिश्तेदार हैं उन्हें उनका हक दो, तुम्हारे जो रिश्तेदार हैं उन्हें उनका हक दो। ये अल्लाह का हुक्म है, हक, हुस्न सलूक, अच्छे अखलाक, अच्छे बर्ताव, उनके साथ अच्छा मिलना जुलना, मिलना जुलना, ये सब उनका हक है। और इसके अलावा भी जो उनके हकूक हो वो भी उनको दो। रिश्तेदारों का हम पर ये हक है कि हम उनके साथ एहसान के साथ, अच्छे अंदाज के साथ, अदल के साथ, इंसाफ के साथ, प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ, शफ़क़त के साथ, और इसके अलावा कोई माली हकूक उनके हों तो ये सारे हकूक अदा करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है। आए कुरान हकीम सूरतुन नहल और उसकी आयत नंबर 90, उसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या इरशाद फरमाते हैं? फरमाया इन्नल्लाहा यामुरु, देखिए जरा, इन्नल्लाहा यामुरु, कि बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत हुक्म देता है, बिल अदल वल एहसान, हुक्म दे रहा है तुम्हें अल्लाह अदल का और एहसान करने का, व ईता इदिल कुर्बा, और जो रिश्तेदार हैं उनको अदा करने का, उनकी जो अदायगी तुम्हारे जुम्मे है उसको अदा करने का अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हें हुक्म देता है। यानी रिश्तेदारों के साथ अदल करने का और एहसान करने का, और कोई हकूक उनके तुम्हारे जुम्मे हैं तो उनको अदा करने का तुम्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत हुक्म दे रहा है। हुक्म इलाही है, खालिक का हुक्म है, ये कुरान है। तुम्हारे जो रिश्तेदार हैं उनके साथ अदल से पेश आओ, तुम्हारे जो रिश्तेदार हैं उनके साथ एहसान के साथ पेश आओ, तुम्हारे जो रिश्तेदार हैं उनके साथ हुस्न सलूक करो, तुम्हारे जो रिश्तेदार हैं उनके जो हकूक तुम पर हैं उन हकूक को अदा करो, ये खालिक कायनात ने ऑर्डर दिया है। मेरे दोस्तों और मेरे अजीजों, इसका हुक्म अल्लाह ताला ने जहां कुरान हकीम में दिया, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसके मुतालिक बड़ी नसीहतें की हैं, अपनी उम्मत को बार बार आप ये नसीहत करते रहे कि लोगों, रिश्तों को जोड़ना, रिश्तों को मिलाना, रिश्तों को तोड़ना मत, रिश्तों के अंदर पुख्तगी को कायम करना, रिश्तों को मजबूत करना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार हदीसें इसके ऊपर मौजूद हैं, उनमें से चंद अहदीस मैं आप भाइयों के सामने पेश करूंगा। हिरकल के यहां जब इस्लाम की खबर पहुंची तो उसने अबू सुफियान को बुलवाया। अबू सुफियान को बुलाने के बाद उसने पूछा कि जिसने तुम्हारे वहां हिजाज में नबूवत का दावा किया है वो किस चीज का हुक्म देता है? अबू सुफियान उस वक्त काफिर है, मुसलमान नहीं है। अबू सुफियान ने हिरकल के दरबार में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात जो उस तक पहुंच चुकी थी अबू सुफियान तक,
वो बात उसने वहां हिरकल के दरबार में बयान की। कहने लगा कि वो हमें ये हुक्म देता है, कहता है कि ओबदुल्लाह वाहदा वला तुशरकू बिही शैया। वो ये हुक्म दे रहा है कि उस एक अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक मत ठहराओ। वतरकू मा यकूलु आबाउकुम, और जिस बात को तुम्हारे बड़े कहते रहे हैं उन बातों को छोड़ दो। वयअमुरुना बिस्सलाति वज़्ज़का, और वो हमें नमाज और नमाज पढ़ने और ज़कात देने का हुक्म देता है। वस्सिद्क़ी वलआफ़ाफ़, सच बोलने का और पाक दामनी का हुक्म देता है। वस्सिला, और सिला रहमी का हुक्म देता है। इस हदीस के अंदर ज़रा गौर कीजिए कि इस्लाम की वो बुनियादी चीज़ें, उन इस्लाम की बुनियादी चीज़ों के साथ इसके अंदर जिस चीज़ का तज़किरा हुआ है वो पाक दामनी, सच बोलना और उसके साथ सिला रहमी करना। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये मामला कितना अहम था शरीयत की नज़र में। ये मामला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ यह कितना अहम मसला है कि जहाँ यह हुक्म दिया गया तौहीद को इख्तियार करने का, जहाँ हुक्म दिया गया नमाज को कायम करने का, जहाँ हुक्म दिया गया ज़कात देने का, वहीं पर सच बोलना और वहीं पर पाक दामनी को इख्तियार करना और सिला रहमी को इख्तियार करना, यह हुक्म दिया गया इसके अंदर। और मुहद्दसीन और अहले इल्म जानते हैं कि जब किसी मसला को या किसी हुक्म को जब इस्लाम के बुनियादी अरकान के साथ उसको पेश किया जाए तो उससे उसकी अहमियत वाजे होती है कि वो बड़ा ही अहम मामला है, वो कोई छोटी सी बात नहीं है कि जिसको इस्लाम के बुनियादी अरकान के साथ बयान किया जाए। यानी अगर आपके पास इल्म हो, सूझबूझ हो, तो इससे पता चल जाता है कि ये कोई बड़ा ही अजीम मामला है, ये बड़ा ही कोई अजीम हुक्म है कि जिसकी वजह से इसे इस्लाम के बुनियादी अरकान के साथ बयान किया गया। आए एक और हदीस सुनिए। अमर बिन अबसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। इन्हें पता चला कि मक्का में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का जो है वो ऐलान किया है, इस्लाम की तबलीग शुरू कर रखी है और अपने नबी होने के मुतालिक वो ख़बर दे रहे हैं। तो अमर बिन अबासा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस बात की तहकीक के लिए, इस बात को जानने के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आकर बैठ गए और आकर कहते हैं मा अंत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मा अंत, आप क्या हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अना नबी हूँ, मैं नबी हूँ। कहने लगा वकुल्तु वमा नबीयुन, अमर बिन अबासा सवाल करते हैं नबी क्या होता है, यानी उनको ये भी नहीं पता कि नबी क्या होता है। सवाल किया वकुल्तु वमा नबीयुन, नबी किसको कहते हैं? जवाब दिया नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काल अरसलनिल्लाह, कि मुझे अल्लाह ने भेजा है। यानी नबी उसको कहते हैं कि जिसे अल्लाह भेजता है कौम की हदायत के लिए, कौम की रहनुमाई के लिए, कौम को जहालतों से निकालने के लिए, रोशनी की राह पर डालने के लिए, लिहाजा मुझे अल्लाह ने इस काम के लिए भेजा है। वकुल तो, कहते हैं अमर बिन अबासा के मैंने कहा बाबे अय्ये शैइन अरसलका, उस अल्लाह ने आपको किस चीज़ के साथ भेजा है? काल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देते हैं अरसलनी बिसिलतिल अरहाम। पहली चीज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में अमर बिन अबासा के सवाल के जवाब में जो पहली चीज इरशाद फरमाई, फरमाया अरसलनी बिसिलतिल अरहाम, मेरे रब ने मुझे रिश्तेदारियों को जोड़ने का हुक्म देकर भेजा है। पहली चीज आपने, यानी ये हुक्म देकर किसने भेजा है? अल्लाह समझे बात, गौर कीजिए, उस खालिक ने, उस मालिक ने मुझे ये पैगाम देकर भेजा है कि दुनिया के अंदर रहने वाले लोग जो टूटे हुए बिखरे हुए जाएं, इनको, इनकी रिश्तेदारियां और इनके आपस के जो खूनी रिश्ते,
चाहे कोई दूर के रिश्ते, जाएं आप इनको मिलाएं और इनको जोड़ें, अल्लाह ने मुझे इस काम के लिए भेजा है। और फिर उसके बाद अकीदा तौहीद को बयान किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया व कसरिल अफहान, बुतों को तोड़ने के लिए, व अयुवाहदल्लाहु ला युशरिकु बिही शय, और इसलिए भेजा है कि मैं एक अल्लाह की वहदानियत को बयान करूं और लोगों को कहूं कि वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराए। यानी यहां पर अकीदा तौहीद को कब बयान किया? अकीदा तौहीद को बाद में बयान किया है, और अकीदा तौहीद से पहले रिश्तों को जोड़ने का मामला जो है वो सामने रखा है। इससे भी अंदाजा होता है कि रिश्तों को जोड़ना इस्लाम की नज़र में कितना अहम और कितना ज़रूरी है। लेकिन समझ तो तब आएगी अगर हम थोड़ा सा इसमें तदब्बुर करें और अपने इल्मी सलाहियत पर ज़रा गौर करें और ज़रा इसमें गौर करें तो पता चलेगा कि अकीदा तौहीद कि जिसके लिए अल्लाह तमाम नबियों को और तमाम रसूलों को दुनिया में भेजता रहा और वो आकर के पैगाम देते रहे कि या अय्युहन्नास कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐ लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो, तुफ्लहु, तुम फला पा जाओगे, तुम नजात पा जाओगे। उस अजीम तरीन पैगाम से पहले इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिश्तेदारी को जोड़ने के मुतालिक बता रहे हैं कि मेरे रब ने मुझे इस काम के लिए भेजा है। आगे आए कुरान और हदीस में और भी बहुत सी ऐसी बातें हैं कि जो हमें रिश्तेदारी को मिलाने की तरगीब दिलाती हैं और तोड़ने पर वईदें और तरहीब। एक और आदि हदीस, एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आकर सवाल करता है, कहने लगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कोई ऐसा अमल बताएं कि जिसको करूँ तो जन्नत में दाखिल हो जाऊँ, मुझे कोई ऐसा अमल बताएं कि मैं अगर उसको इख्तियार करूं तो मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया ताबुदुल्लाह ला तुशरिकु बिही शैया। पहली चीज़ ये है कि एक अल्लाह की इबादत कर, उसके साथ किसी को शरीक मत ठहरा। व तुकीमुस्सलाह, और नमाज को कायम कर। व तुतिज़्ज़काह, और ज़कात को अदा कर। वतासिलुर रहम, और सिला रहमी कर। रिश्तेदारियों को कायम कर, रिश्तेदारी को मजबूत कर, रिश्तेदारी को जोड़। फरमाया अगर ये काम तू कर लेगा तो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। अब यहां भी देख लीजिए, जरा तदब्बुर कर लीजिए, इस्लाम के बुनियादी अरकान, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तौहीद, तौहीद के बाद नमाज, नमाज के बाद ज़कात, और फिर उसके बाद जन्नत में दाखिले के लिए सिर्फ इन्हीं चीज़ों तक नहीं, आगे यह चीज़ भी मिला दी कि अगर तू रिश्तेदारियों को जोड़ेगा, रिश्तेदारियों को कायम रखेगा, आपस में नफरतें, आपस में बोझ, आपस में हसद, आपस में लड़ाई, आपस में झगड़े, आपस में फसाद, आपस में दूरियां, आपस में एक दूसरे के खिलाफ होना, अगर ये तू ना रखे बल्कि तू जुड़े, तू जोड़े, प्यार मोहब्बत को कायम करे, एक दूसरे के करीब हो, तो ये चीज़ तुझे जन्नत में दाखिल करा देगी। इसकी वजह से तेरे लिए क्या है? तेरे लिए जन्नत है। आइए एक और हदीस सुनिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, और ये पिछली जो हदीस मैंने बयान की उस हदीस को इमाम बुखारी ने बयान किया है, और उस हदीस का नंबर 5982 है। और उससे पीछे मैंने कहा था हदीसों के नंबर भी मैं आपको बता दूंगा कि अगर आप जाकर देखना चाहें कि जिसमें अमर बिन आबसा की जो रवायत है वो सही मुस्लिम की रवायत है, हदीस नंबर 832 है, उसको भी जाकर देख लीजिएगा। अब उसके बाद एक और हदीस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस हदीस में भी गौर कीजिएगा, बड़ी अहम हदीस है। आप इरशाद फरमाते हैं मन सर्रहु अन युफसद लहु फी रिज़्क़िही, रिज्क में इजाफा सब चाहते हैं। कोई बंदा जो कहे कि मुझे रिज्क नहीं चाहिए, सब चाहते हैं और ज़्यादा चाहते हैं, कम तो किसी को नहीं चाहिए, ज़्यादा ही चाहिए ना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो इस बात को पसंद करता है, जो इस बात की ख्वाहिश रखता है, जो इस बात की तमन्ना रखता है,
आई युब सतलहु फिर रिस्क है कि उसके रिस्क के अंदर इजाफा हो, वह आई युन सलहु फी असर है और वो चाहता है कि उसकी उम्र में इजाफा हो। दो बातें इस हदीस में, नंबर एक जो ये चाहता है उसके रिस्क में इजाफा हो और जो ये चाहता है कि उसकी उम्र में इजाफा हो। फरमाया फल यसिल रहना, उसको चाहिए कि वो रिश्तेदारियों को जोड़े, यानी रिश्तेदारियों को जोड़ना, रिश्तेदारियों को कायम रखना, रिश्तों के अंदर मजबूती को पैदा करना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन रिश्तेदारियों को जोड़ने की वजह से, कायम रखने की वजह से, इसकी पुख्तगी की वजह से जो ये अमल करेगा उसके माल में भी इजाफा होगा और उसकी उम्र के अंदर भी इजाफा होगा। सही बुखारी हदीस नंबर 5985। यानी देखें आज हम माल के लिए कितना भागे फिर रहे हैं, कितनी दौड़े लगी हुई हैं और फिर बाद में कहते हैं ये हमारे माल में बरकत नहीं है। इस हदीस के ज़िमन में बाज़ मुहद्दिसीन ने यह बात भी कही है, कहते हैं माल में इजाफे से मुराद दो तावीलें हैं। नंबर एक कि अल्लाह ने जो माल दिया है अल्लाह इस माल में तुम्हें बरकत अता फरमा देगा, एक तावील। दूसरी तावील, अल्लाह ने तुझे जो माल दिया है उस माल में अल्लाह इजाफा फरमा देगा, उस माल के अंदर अल्लाह ताला बरकत डालेगा और इजाफा भी करेगा। बाज ये भी कहते हैं उसमें बरकत भी होगी और उसमें अल्लाह की तरफ से इजाफा भी होगा। और उम्र, उम्र में बरकत या उम्र के अंदर इजाफा। अब कई भाई कहेंगे जी उम्र तो लिख दी गई है, उम्र तो मुकर्रर कर दी गई है, उम्र में इजाफा कैसे होगा? तो रिजक भी तो लिख दिया गया है, रिजक में इजाफे की बात समझ में आ जाती है, लेकिन उम्र में इजाफे की बात हमारी समझ में वो नहीं आती। वहां उठ के कई बंदे सवाल कर देते जी उम्र में इजाफा, मौलवी साहब कुरान में तो अल्लाह ने यह कहा है कि जिसका जो वक्त आ गया तो उस वक्त से एक लम्हा भी आगे पीछे नहीं, तो उम्र में इजाफा कैसे? एक बात। और दूसरी बात ये कि मौलवी साहब देखें आज तक जितने भी लोग दुनिया में आए हमें नहीं मालूम कि किसी की उम्र में कोई इजाफा हुआ हो। उम्र जो है मुकर्रर है, मुकर्ररा वक्त पर लोग दुनिया से चले गए, ये बात समझ में नहीं आती। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, अगर उम्र में इजाफा ये बात अगर आपकी हमारी समझ में नहीं आता तो बीमार होने पर फिर दवाइयाँ क्यों खाते हो? बीमार होने पर दवाई क्यों खाता है बंदा? सेहत के लिए, और सेहत की वजह से बंदा समझता है कि मेरी ज़िंदगी अभी बच जाएगी। बंदा कोई बीमार हुआ, हार्ट अटैक हुआ, उसको दवाई ना मिली तो क्या कहते हैं अगर दवाई मिल जाती तो शायद बच ही जाता। उस वक्त कोई ये नहीं बात कहता कि जी बस जी टाइम यही था, जो मर्जी कर लेते, अब इसने बचना नहीं था। लेकिन जब कभी कोई ऐसी हदीसें सुनाएं कि तुम्हारे किसी अमल की वजह से तुम्हारी उम्र के अंदर इजाफा होगा, तो फिर जनाब फट जो है इसके ऊपर एतराज करना शुरू कर देते, कहते जी वो कैसे होगा? आपकी मेरी समझ में ये बात आई ना है, अल्लाह के लिए ये काम कोई मुश्किल नहीं है, उसके लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। अल्लाह इस बात पर कादिर है, और हो सकता है कि खालिके कायनात ने आपकी उस उम्र के अंदर इजाफा इसी सबब के साथ जोड़ रखा हो कि जब तुम ये अमल करोगे तो तुम्हारे इस अमल के साथ तुम्हारी उम्र के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है इजाफा फरमा देगा। लिहाजा इस बात को हम अपने ईमान का हिस्सा बनाएं कि हमारे नबी ने हमें जो बात बताई है वो बात बिल्कुल दुरुस्त है, उसमें कोई गलती नहीं है, और उसमें अगरचे हमारी अकल कमजोर है अल्लाह की बात बिल्कुल सच है और अल्लाह के नबी की बात बिल्कुल सच है। लिहाजा अल्लाह के नबी ने फरमाया जो कोई तुम में से चाहता है कि उसके माल में बरकत हो, उसके माल में इजाफा हो, उसकी उम्र के अंदर बरकत हो, उसकी उम्र के अंदर इजाफा हो, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया उसको चाहिए कि वो रिश्तेदारियों को जोड़े, इन रिश्तों को कायम रखे, इन रिश्तों को मिलाए। आगे आए वो लोग जो रिश्तेदारियों को तोड़ते हैं, उनके लिए भी जरा अहदीस सुन लीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सही बुखारी और सही बुखारी के हदीस नंबर 5984, यह हदीस सही मुस्लिम के अंदर भी मौजूद है।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، غور کیجئے گا، فرمایا کہ لا يدخل الجنة قاطع رحم، غور میری طرف کریں، بڑی اہم حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی سن لیجئے، فرمایا کہ لا يدخل الجنة قاطع رحم، صلہ رحمی کو توڑنے والا، رشتہ داریوں کو توڑنے والا، رشتہ داریوں میں دوری پیدا کرنے والا، رشتہ داروں سے الگ ہونے والا، رشتہ داروں کے ساتھ بول چال بند کرنے والا، رشتہ داروں کے ساتھ اپنے تعلقات ختم کرنے والا، فرمایا لا يدخل الجنہ، وہ جنت میں داخل ہی نہیں ہوگا، وہ جنت میں داخل ہی نہیں ہوگا۔ امام نووی رحمہ اللہ اس کی بھی دو تاویلیں کرتے ہیں، وہ دونوں تاویلیں ذرا سن لیجئے۔ ایک تاویل تو اتنی خوفناک ہے کہ جس کو سن کے بندے کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ایسا بندہ جب اس کو پتا ہے کہ رشتہ داری توڑنے سے رب کائنات نے روکا ہے، منع کیا ہے، خالق نے کہا ہے کہ رشتہ داریوں کو مت توڑو، رشتہ داریوں کو جوڑو، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے بنیادی جو ارکان ہیں ان ارکان کے ساتھ رشتہ داریوں کو ملانے کا اور جوڑنے کا حکم دیا ہے۔ اب اس کے باوجود اگر کوئی انسان رشتہ داری کو توڑتا ہے تو امام نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ انسان مسلمان نہیں رہا، یہ اسلام سے خارج ہو گیا۔ یہ انسان مسلمان نہیں رہا، یہ اسلام سے خارج ہے، کہ جب اس کو پتا ہے کہ رب کائنات نے حکم دیا ہے رشتوں کو ملاؤ، رشتوں کو جوڑو، آپس میں رشتوں کو پختہ کرو، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رشتہ داری کو مضبوط کرو، یہ اللہ کا حکم ہے، قرآن میں بھی حکم ہے، نبی کے فرمان میں بھی حکم ہے، اور اسلام کے بنیادی ارکان کے ساتھ اس کا حکم دیا گیا ہے۔ اس کے باوجود اگر کوئی اپنے رشتہ دار سے قطع تعلقی کرتا ہے، اس سے لڑتا ہے، اس سے جھگڑتا ہے، اس سے دور ہوتا ہے، کہتے ہیں وہ کافر ہے۔ جاننے کے باوجود، اور دوسری تعویل وہ یہ کہتے ہیں، کہتے کہ یہ بندہ پھر مت سمجھے کہ مرنے کے بعد آرام سے جنت میں چلا جائے گا، اس کے لیے جنت میں داخلہ آسانی سے نہیں ہوگا، خوب رگڑے لگیں گے، ان رگڑوں کے بعد پھر ممکن ہے اللہ چاہے گا تو اس کو جنت دے گا۔ تو کیا خیال ہے وہ رگڑے برداشت کر لیں گے ہم؟ ایک سیکنڈ نہیں کوئی جہنم کی آگ میں گزار سکتا، ایک سیکنڈ۔ میں آپ سے یہ کہوں، ایک تندور جلا دیتے ہیں تو صرف اور صرف آپ تندور کے اندر داخل ہو کر باہر نکل آئے ہیں، کوئی تیار ہوگا؟ تندور، اور یہ کیا تندور کیا ہے، تندور کی آگ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے اس آخرت کی آگ کے مقابلے میں۔ جو آخرت کی آگ ہے، جو جہنم کی آگ ہے، جس کے متعلق اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ جہنم کی آگ میں سے اگر ایک بندے کو نکال کر دنیا کے اندر لوگوں کے ہجوم میں کھڑا کر دیا جائے اور وہ لوگوں کے درمیان کھڑا ہو کر سانس لے دے، صرف سانس لے دے، تو وہ جو سانس ہوگی اس جہنمی کی سانس، فرمایا اس سانس کی وجہ سے لوگ ہلاک ہو جائیں، اس سانس کی وجہ سے۔ جہنم کی آگ میں تپنے والا یہ جہنمی دنیا کے لوگوں میں آ کے اگر صرف اور صرف ایک سانس لے دے، اس سانس کو یہ اہل زمین، یہ انسان برداشت نہیں کر سکتے، تو بتاؤ جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کر سکتا ہے یہ انسان، نہیں برداشت کر سکتے۔ تو رشتہ داری کو توڑنے والا، رشتہ داریوں میں رخنے ڈالنے والا، رشتہ داریوں کے درمیان اس طریقے سے دیواریں کھڑی کرنے والا، ایک دوسرے سے دور رہنے والا، ایک دوسرے کے ساتھ تعلق توڑنے والا، وہ سلے واللہ ہے، یہ اللہ کے نبی کا فرمان ہے، فرمایا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا یہاں تک کہ جہنم کے خوب رگڑے کھانے۔ یہ فیصلہ ہے، یہ فیصلہ کسی مولوی کا نہیں ہے، یہ کسی جماعت کا فیصلہ نہیں ہے۔ واللہ میں آج یہ چاہتا ہوں کہ آج یہاں سے فیصلہ کر کے اٹھے میں بھی اور آپ بھی، کہ ہم نے انشاءاللہ باذن اللہ تعالی آج اپنی اصلاح کرنی ہے انشاءاللہ۔ کسی کو دکھانا اور کسی کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ مقصد نہیں ہے، مقصد آج
कि अल्लाह करे ये चीज़ मेरे लिए बायस अजर बन जाए और आपके लिए भी बायस अजर बन जाए, आज की महफ़िल मेरे लिए भी बायस बरकत बन जाए और आपके लिए भी बायस बरकत बन जाए। इसलिए एक एक चीज़ को समझाने की कोशिश करूँगा। तो पूरी तवज्जो के साथ, क्या ख्याल है, हमें जन्नत चाहिए या जहन्नम? तो जन्नत चाहिए तो दोस्तों रिश्तेदारों से मिल जाओ। और सिला रहमी में ये बात भी बता दूँ कि सिर्फ करीबी रिश्ते ही नहीं आते हैं, सिला रहमी के अंदर सिर्फ करीबी रिश्ते ही नहीं आते, सबसे करीबी रिश्ता तो माँ और बाप है। और ये सुन लीजिए, माँ और बाप ये तो ऐसा अजीम रिश्ता है, जिसने इसको तोड़ लिया उसने हमेशा के लिए जहन्नम को ख़रीद लिया। जिसने माँ, माँ हाय माँ, तुम जानते हो माँ क्या है? नहीं, तुम नहीं जानते वल्लाह कि माँ का मकाम क्या है। इस रूए ज़मीन पर अगर कोई सबसे ज़्यादा अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तुझ पर कोई हक रखने वाली हस्ती है तो वो माँ है। सिर्फ माँ, तेरी बीवी नहीं, तेरे बच्चे नहीं, सिर्फ माँ। माँ कि जब तू उसके रहम में था तो तकलीफें उठाकर उसने नौ माँ खुद वल्लाह है भूख काट के खुद उसने तकलीफें उठा के, जरा जाओ शादीशुदा नौजवानों से जिनके यहां औलादे हुई हैं, पूछो कि एक माँ अपने उस बच्चे के लिए कितनी तकलीफें उठाती है कि जब वो माँ के रहम में होता है उसके लिए खाना पीना मुश्किल होता है, उसके लिए चलना फिरना मुश्किल होता है, उसके लिए सोना जागना मुश्किल होता है, उसके जिंदगी के, उसके लैलो नहार के मामलात उसके लिए मुश्किल हो जाते हैं। ये सारी तकलीफें, ये सारी सौबतें, ये सारी परेशानियां, ये सारे मसाइल अपने उस बच्चे के लिए उठाती है जो अभी दुनिया में नहीं आया। अपने उस बच्चे के लिए ये सारी परेशानियां बर्दाश्त करती है, कभी रातों को उठ के बैठती है, कभी लेटती है, और तकलीफ हो तो कभी उठ के चल देती है, और कभी तकलीफ हो तो कोई दवाई खा लेती है। और अल्लाह की कसम, अकेली रातों को उठ उठ कर तकलीफें बर्दाश्त करती है। खावंद का उसको एहसास होता है, सुबह से लेकर शाम तक इसने मुलाजमत नौकरी की है, ये भी थका मारा आया है, उसको भी नहीं उठाती, उसको भी तकलीफ नहीं देती, खुद सारी रात जाग के तकलीफ को बर्दाश्त कर लेगी अपने उस बच्चे के लिए कि जो भी माँ के रहम में है। लेकिन यही बच्चा जब दुनिया में आए तो दुनिया में आने के बाद उस माँ को ना पहचाने तो रब का गजब उस पर कितना है आप तसव्वुर नहीं कर सकते, आप सोच नहीं सकते कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उस पर कितना गजबनाक होता है। वो बदबख्त है, वो जालिम है, वो जाहिल है जो अपनी माँ से दूर है। अल्लाह के बंदो, माँ, माँ अगर मैं इस मौजू पर बात करूँगा तो फिर पूरा दर्स इसी बात पर चला जाएगा। बस इतना ही तुमको बताना चाहूँगा, सारी दुनिया इस्लाम को छोड़ के, कुरान को, शरीयत को छोड़ के, इसके अलावा बाकी सारी दुनिया माँ के सामने ही है। इस्लाम और शरीयत, कुरान और हदीस, इसके बाद गौर कर ले इस बात पर, सारी दुनिया जूते की नोक पे, वल्लाह है कायनात की हर चीज सवाय अल्लाह के रसूल, सवाय दीन इस्लाम शरीयत, इसके अलावा पूरी दुनिया ही है मां के रिश्ते के सामने। आज हमने उस मां को क्या समझ रखा है? वो बेचारी रातों को उठ उठकर जब दुनिया में आए तो फिर तुझको संभालती है, खुद जागती है, तुझे सुनाने की कोशिश करती है, तुझे खिलाती है, तुझे पिलाती है। जब तक तू खा पी ना ले उसके हलक से कोई चीज़ नीचे नहीं गुजरती है। तो बीमार पड़ जाए तो उसको कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती है, कोई चीज़ वल्लाह है उसको अच्छी नहीं लगती कि जब तक तुझे खिला पिला ना ले, जब तक वो तेरा पेट ना भर ले। अपने मुँह में डालने वाली चीज़ जो होती है, बच्चा मांग ले तो मुँह तक पहुँची हुई चीज़ को भी उतार कर अपने बच्चे को पकड़ा देती है और खुद भूखी रह लेती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुभान अल्लाह, उनकी जौजा मोहतरमा हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनके यहाँ एक औरत आई और दो बच्चियों को उसने पकड़ रखा था, और आकर उसने
सवाल किया कि मैं भूखी हूँ और मेरे बच्चे भी, मेरी ये दोनों बच्चियाँ भी भूखी हैं, तो मुझे कुछ खाने के लिए दीजिए। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती, घर में सिर्फ तीन ही खजूरें पड़ी थी, तो मैंने वो तीनों खजूरें उठा कर दे दी। तो उस औरत ने क्या किया, उन तीन खजूरों को तकसीम कर दिया, एक अपने दाएं बच्ची, दूसरी बाएं बच्ची, दोनों को पकड़ा दिया। भूख लगी हुई थी, भूख की शिद्दत थी, बच्चियों ने फौरन खा लिया उसको, और माँ के हाथ में है और माँ खाने लगी है, तो बच्चियों ने वो भी मांग ली। तो माँ ने अपने और माँ के उस माँ ने वो खजूर खाई नहीं, बल्कि उस खजूर के दो हिस्से करके आधा एक बच्ची को दे दिया और आधा दूसरी बच्ची को दे दिया। ये माँ, इससे आज हम लड़ें और इससे हम अपने ताल्लुक को तोड़ें, इससे नफरत करें माद अल्लाह, और इसके साथ बोले ना हम, इतना अजीम रिश्ता है यारों के, खुद भूखी रह ले और अपनी भूख की बजाय अपने बच्चों की फिक्र करें। हाँ ऐसा ही है, वल्लाह ऐसा ही है। जाओ पूछो कि उस माँ ने तुम्हें कैसे पाला है, और अगर तुम्हें वो समझ में ना आए कि माँ ने कैसे पाला है, तो अपनी बीवी को देखो कि वो तुम्हारे बच्चों को कैसे पाल रही है। जाओ, अगर तुम्हें तुम्हारी माओ का पालना याद रही, अपनी बीवी को देखो कि जो तुम्हारे बच्चों को कितनी तकलीफें उठाकर पाल रही है, तुम्हें पता लग जाएगा कि मां अपने बच्चों को कैसे पालती है। वैसे समझ में नहीं आती हमें ये बात, अल्लाह हमें समझ अता फरमाए। मेरे दोस्तों और मेरे अजीजों, अगर मैं सिर्फ माँ के हवाले से अगर बात करूँगा तो फिर वक्त जो है वो इतना नहीं, इतना ही काफ़ी है कि माँ का मर्तबा इस पूरी इंसानियत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद माँ का मर्तबा और मकाम सबसे ज़्यादा ऊंचा है। इसको जोड़ना, और जो इसको तोड़ेगा वो अल्लाह के यहाँ बदबख्त है, फिर उसके बाद बाप है, फिर बाप का मकाम है। तेरे लिए जन्नत का दरवाज़ा है बाप, और तेरी जन्नत रब्बे कायनात ने माँ के कदमों तले रखी है, माँ के कदमों तले। क्यों जन्नत से दूर जा रहे हो अल्लाह के बंदो? तुम समझते हो कि माँ से लड़के, माँ से झगड़ के, माँ से बोलचाल बंद करके, माँ से अपनी जनाब इस तरीके से जो रवैये आज हमारे होते हैं, ये रवैये इख्तियार करके तुम जन्नत में चले जाओगे? जाओ वल्लाह, तुम्हारी दाढ़ियां हो, तुम्हारी नमाजें हो, तुम्हारे रोजे हो, तुम्हारे हज हो, तुम्हारी इबादत हो, इन सारी चीजों की मौजूदगी के बावजूद अगर तेरा माँ से ताल्लुक ठीक नहीं है, तो ये सारी चीजें तुझे जन्नत के अंदर ले जाने के लिए काफी नहीं है, जब तक तुम माँ को राजी नहीं कर लेता, जब तक तू अपनी माँ को राजी ना कर ले। अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा जो रिश्तेदारियों को तोड़ता है, और इस रिश्तेदारी में सब रिश्ते आ जाते हैं, और अहम तरीन रिश्ते माँ बाप, फिर उनके बाद भाई हैं, भाइयों से भी नफरत हो, भाई आपस में लड़े रहे और बोले ना यारो, भाई एक माँ की कोख से जन्म लेने वाले, एक माँ एक बाप, भाई भाई को बर्दाश्त ना करे, दोस्तों के साथ यारियां हो, हंसें खेलें सब कुछ करें, और सगे भाई आपस में बोलें ना और बात ना करें, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। दोस्तों से मोहब्बत हो, बीवी से मोहब्बत हो, बच्चों से मोहब्बत हो, भाई का नाम आए तो नफरत और बेजारी। क्या कर रहे हो आज, क्या बना लिया हमने अपने आप को? भाई खून है, एक माँ है, एक बाप है तुम्हारा, एक ही माँ है तुम्हारी, एक ही बाप, इकट्ठे तुमको पाला है तुम्हारी माँ और बाप ने, एक घर में पले बड़े हो। कभी भाई ने अगर कोई ज्यादती या कभी कोई मामला कर भी लिया, तो उसके प्यार को भी देखो, उसकी मोहब्बत की भी देखो,
कि भाई कितना प्यार करता है बड़ा भाई छोटे से, और छोटा कितना एहतराम करता है बड़े का। बड़े को भी छोटे का ख्याल रखना चाहिए और छोटे को भी बड़े का ख्याल रखना चाहिए। मैं एक की बात नहीं करूंगा, बड़ा देखे कि मेरा छोटा है और छोटा देखे कि ये मेरा बड़ा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो हम में से नहीं है जो छोटों पर रहम ना करे और जो छोटा बड़े की इज्जत ना करे, फरमाया वो हम में से नहीं है। ये अल्लाह के नबी का फरमान है, बड़ा जो छोटे पर रहम ना करे और छोटा बड़े का अदब ना करे, फरमाया लैसा मिन्ना, वो हम में से है ही नहीं, वो उम्मते मोहम्मदिया में से है ही नहीं जो बड़ा छोटे के साथ मोहब्बत और शफकत ना करे और छोटा बड़े का अदब ना करे। अल्लाह के नबी का ये फरमान है, वो हम में से है ही नहीं। आज भाई आपस में कई कई साल गुजर जाते हैं, बोलते नहीं आपस में एक दूसरे के साथ, बोलचाल बंद है। मेरा भाई जी, मेरा जी, वो जी, जायदाद का मामला जी, पैसे का मामला जी, मकान का मामला जी, कारोबार का मामला जी, वो जी किसी फलां मौके पर फलानी बात उसने कह दी थी जी, लिहाजा मैं नहीं बोलूंगा जी, मैं नहीं मिलूंगा जी, वो मेरे लिए मर गया, मैं उसके लिए मर गया। हम एक दूसरे की शक्ल नहीं देखेंगे, हम दिल साफ नहीं करेंगे। अल्लाह के बंदे, तू दिल साफ नहीं करेगा अगर तू नफरतों को दूर नहीं करेगा, अगर इस लड़ाई को नहीं मिटाएगा, अगर इस झगड़े को नहीं बिठाएगा। तो सुन ले, ला यदखुलुल जन्नत, फरमाया वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। कहने वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बात कहने वाला मैं अपनी तरफ से नहीं। झूठी अनाओं को लेकर बैठे हो, माल दौलत जागीर कारोबार इनके लिए नफरतें पैदा करके बैठे हो, ये दुनिया यही रह जाएगी, माल यही रह जाएगा, कारोबार यही रह जाएगा, तेरी अनापरस्ती यही रह जाएगी, बीवी तेरे मरने के बाद तुझसे अलग, बच्चे अलग, हिसाब किताब देने के बाद अगर जन्नत में जाने का फैसला हुआ तो जन्नत में मिल जाएगी, वगरना वहाँ कोई और ही मिलेगा, बीवी ये वाली नहीं मिलेगी कि जिसकी वजह से रिश्तेदारियाँ टूट जाए और रिश्ते ख़त्म हो जाए और जनाब बेगम साहबा की वजह से भाई भाई एक दूसरे से नफरतें करें, बीवी की वजह से मां से दूरी हो जाए, बाप से दूरी हो जाए। लिहाजा मेरे दोस्त और मेरे अजीज, किसी को मेरी बात अच्छी लगे या बुरी लगे, बात कुरान और हदीस की, अगर कुरान और हदीस से बाहर निकलकर कोई बात करूं तो मुझे पकड़े, और अगर बात कुरान और हदीस की है तो मानना हम पर वाजिब है। आपकी इस्लाह के लिए ये बात कर रहा हूं, ताकि दोस्तों हम जहन्नम से बच जाएं। जहन्नम से बचना ही हमारा असल अहम तरीन मकसद होना चाहिए कि अल्लाह हमें जहन्नम से बचा ले और जन्नत में दाखिल कर दे, यह मकसद हो। आइए जरा एक और हदीस, इमाम बहकी ने शुबल ईमान में इसको नकल किया है, कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन रहमत ला ततनज़लु अला क़ौमिन फीहिम क़ाति'उ रहम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस मजलिस के अंदर रिश्तेदारियों को तोड़ने वाला बैठा हो, वहां पर अल्लाह की रहमत नाजल नहीं होती, वहां पर अल्लाह की रहमत नाजल नहीं होती। कि जहां पर कोई ऐसा शख्स एक भी बैठा हो कि जो रिश्तेदारियों को तोड़ता है, जिसने रिश्ते को तोड़ा है, जिसने रिश्तेदारियों उसका लिहाज उसका पास नहीं रखा, फरमाया उस महफल उस मजलिस उस कौम के अंदर फरमाया कि रहमत का नजूल नहीं होता। इसीलिए अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु और इसी तरह एक रवायत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु भी हैं, वो जब कहीं बैठते और कोई मजलिस करना होती तो कहते कि अगर कोई ऐसा बंदा इस महफिल इस मजलिस में बैठा है कि जिसकी अपने किसी रिश्तेदार के साथ लड़ाई है और झगड़ा है, वो हमारी महफिल से उठकर चला जाए, वो हमारे मजलिस से उठकर चला जाए। एक अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु एक दिन बैठे थे और फजर की नमाज पढ़ी, फजर के बाद हलका लोग बैठे तो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, कहते मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देता हूँ लोगों, मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देता हूँ
कि अगर इस महफिल इस मजलिस के अंदर कोई ऐसा शख्स बैठा है कि जिसका अपने किसी रिश्तेदार के साथ कोई तनाजा है, कोई झगड़ा है, कोई लड़ाई है, तो मैं उसको अल्लाह की कसम देता हूं कि वो यहां से उठकर चला जाए। क्यों? क्योंकि हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमें बताया है, ऐसे शख्स की वजह से अल्लाह आसमान के दरवाजे बंद कर लेता है। क्या ख्याल, आज हमारी नजर में ये कोई मामला रह गया है? आज हमारी नजर में ये कोई जुर्म है, कोई गुनाह है? और जब तहकीक करो ना, तो छोटी छोटी बातों के ऊपर लड़ाइयां और झगड़े हैं, छोटी छोटी बातों के ऊपर। मुझे फलां मौके पर ना उसने मुझे ये बात कह दी थी, उसने ना फलां मौके के ऊपर मेरी यूं इंसल्ट कर दी थी, उसने फलां मौके पर मेरा लिहाज नहीं किया था, इसलिए मैं नहीं बोलूंगा, मैं नहीं नफरतें निकालूंगा। तो ना निकाल, फिर आगे अल्लाह निकालेगा। फिर अल्लाह अकबर। आइए एक और हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फरमाया कि इन रहमा शिजनतुम मिन रहमान, फरमाया कि ये जो सिला रहमी है, ये शिजनतुम, शिजना शिजनतुन इसका माना, और फरमाया शिजनतुम मिन रहमान, माना इसका रहमान से बंधा हुआ या रहमान से इस तरह पैवस्ता कि जिस तरह रगें आपस में मिली होती हैं, जिस तरह रगें आपस में एक दूसरे के साथ जुड़ी हैं, इस तरीके से सिला रहमी अल्लाह के साथ, रहमान उसकी जो सिफत है, उसके साथ ये रहम जो है, ये रिश्ता जो है, ये जुड़ा हुआ है। और फरमाया कि ये रहम जो है, तकूल या रब्बी, अल्लाह की बारगाह में अर्ज करती है, इन्नी कुतीतु, कहती है कि या अल्लाह, सिला रहमी कहती है कि मुझे काटा गया, या रब्बी इन्नी ज़ुलिमतु, ऐ मेरे रब, मुझ पर जुल्म किया गया, या रब्बी, अल्लाह को पुकारती है सिला रहमी के, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे रब। قال الله رب العزة जो है जवाब देते हैं, فيجيبها اما ترضين ان اسلم من وصلك واقطع من خطاك, अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमाता है उसको, ये भी सही बुखारी के अंदर, मुस्लिम के अंदर, कुछ अल्फाज मुस्नद अहमद के अंदर, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है उसको, जवाब देता है, क्या तू इस बात पर राजी नहीं है कि जो तुझे मिलाए मैं उसको मिलाऊं, जो तुझे तोड़े मैं उसको तोड़ दूं, क्या तू इस बात पर राजी नहीं है? यानी ये सिला रहमी कि जब इसको कोई तोड़ता है, काटता है, तो फिर अल्लाह की बारगाह में जाकर यह शिकायत करती है, अल्लाह को जाकर बताती है कि या अल्लाह, फला बंदे ने मुझे काटा, फला बंदे ने जो है इसको खत्म किया, फला बंदे ने ये जुल्म किया है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फिर उसको ये बात कहता है कि सुन ले कि जो तुझे जोड़ता है मैं उसको जोड़ता हूं, और जो तुझे तोड़ता है मैं उसको तोड़ता हूं। इसी तरह एक और हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, قال الله, हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला ने फरमाया, अना रहमान, मैं रहमान हूं, वही रहम, और ये रहम है, यानी ये सिला रहमी है। फरमाया ये जो है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके मुतालिक अपनी सिफत रहमान को बयान करके फरमाता है, शक्कतु लहा, इसको मैंने जो है, इसको जो मैंने निकाला है, फरमाया लहा, इसको इस्मन मिनस्मी, इसके नाम को मैंने अपने नाम से निकाला है, इसको मैंने, इसके नाम को मैंने अपने नाम से निकाला है। कौन सा नाम? अल्लाह का, उसका नाम रहमान, उसका नाम जो रहमान है, जिसमें मोहब्बत है, जिसमें प्यार है, उस खालिक ने, उस मालिक ने फरमाया। अबू दाऊद की ये रवायत है, हदीस नंबर 1694 है, जाके पढ़ लीजिएगा, अंदाजा हो जाएगा आपको कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ये खबर दे रहे हैं कि इस सिला रहमी का मकाम और मर्तबा कितना ऊंचा है कि रब्बे कायनात ने इसको अपने उस वसफ, अपने उस सिफत रहमान से निकाला है, ये नाम वहां से निकाला गया। इसलिए अल्लाह कहता है कि जो कोई भी इसको मिलाएगा, जो कोई भी इसको जोड़ेगा, फरमाया मैं भी उससे जुड़ूंगा, मैं भी उसको अपने करीब करूंगा, और जो इसको काटेगा, जो इसके अंदर रखने डालेगा, फरमाया मैं भी उसको काट के रख दूंगा, उसको तोड़ करके रख दूंगा, जो इसको तोड़ेगा, जो इसके अंदर रखने पैदा करेगा। आए एक और हदीस सुनिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते,
फरमाए अर्रहम मुअल्लकतुन बिल अर्श, ये सिला रहमी अल्लाह के अर्श के साथ लटकी हुई है। सिला रहमी किसके साथ लटकी हुई है? मकाम देखें आप इसका, मुअल्लकतुन बिल अर्श, अल्लाह के अर्श के साथ के लटकी हुई है। तकूल और कह रही है, मन वसलनी वसलहुल्लाह व मन कतानी कताहुल्लाह, अल्लाह के अर्श के साथ लटकी हुई कह रही है, जो मुझे मिलाएगा अल्लाह उसको मिलाएगा, जो मुझे तोड़ेगा अल्लाह उसको तोड़ देगा। और ये हदीस सही मुस्लिम के अंदर, जो मुझे मिलाएगा अल्लाह उसको मिलाएगा, और जो मुझे तोड़ेगा अल्लाह अल्लाह उसको तोड़ देगा। मतलब बड़ी हदीसें इस तरह की जो है बुखारी के अंदर, मुस्लिम के अंदर, अबू दाऊद के अंदर, निसाई के अंदर, इब्ने माजा के अंदर, जितनी आपकी ये सियासता की किताबें, मुस्नद अहमद की किताबें, इसके अलावा दीगर हदीस की किताबें, उन सारे हदीस की किताबों के अंदर इस किस्म के बेशुमार अल्फाज आपको मिलेंगे कि जिसमें यह चीज़ मिलती है कि सिला रहमी का मकाम पता चलता है, कितना मकाम बुलंद। इससे ही पता चल जाता है कि अल्लाह के अर्श से मुअल्लक, अल्लाह के अर्श, इससे इसके मकाम को समझे कि रहमान ने इसको अपनी सिफत रहमान से इसके नाम को निकाला है। इससे ही आप सिला रहमी के मकाम और मर्तबे को पहचान लें। और पहचानने के लिए छोटी बात है, छोटी बात है ये, इसका मकाम देखें आप। अल्लाह अकबर। तो लिहाजा मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, इस मकाम और इस मर्तबे को सुनने के बाद कोई भाई, कोई दोस्त भी अब अपने किसी रिश्तेदार से दूर ना रहे। रिश्तेदारी करीबी की हो, रिश्तेदारी दूरी की हो, सब रिश्तों को मिलाने का हुक्म है, सब रिश्तों को जोड़ने का हुक्म है। इन रिश्तों को मिलाओ, इनको जोड़ो, तोड़ो मत। तुम्हारी माँ बाप उनके मकाम बयान कर दिए, तुम्हारे भाई, तुम्हारे चचा, तुम्हारे मामू, तुम्हारी खाला, उनकी औलादें, ये सब तुम्हारे रिश्तेदार हैं। और इनके अलावा भी आगे तुम्हारे बाप का कोई कज़न है, उसका भी एहतराम करो, वो भी रिश्तेदार है। तुम्हारी माँ की तरफ से रिश्ते, तुम्हारे बाप की तरफ से रिश्ते, उनका एहतराम करो। और एक और बात भी सुनिए, कोई ये कहे जी अगर वो सिला रहमी करेंगे तो हम करेंगे ना, वो अच्छे मिलेंगे तो फिर ही मिलेंगे ना, क्या ख्याल है? ये भी होता है ना, कोई अच्छा हमारे खतरे जी नो जी है जी, हमारे पंजाबी में कहते हैं जी को जी है, कोई अच्छा मिलेगा हम भी अच्छा मिलेंगे, कोई एक दफा दूर होगा तो हम दो दफा दूर होंगे, कोई एक दफा मुंह फेरेगा तो हम भी उसे पक्का ही मुंह फेर लेंगे। ये तकब्बुर है, ये गरूर है, ये घुमंड है। और इस तकब्बुर और इस गरूर को अल्लाह पसंद नहीं करता। तू चीज क्या है? इतनी अजीम चीज, इतना अजीम मकाम, इतना अजीम मर्तबा, अल्लाह कहे जोड़ मिला, तू कहे नहीं, वो मुंह फेरेगा मैं भी फेरूंगा। और सुनिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हवाले से बड़ी जबरदस्त रहनुमाई फरमाई। फरमाया सिला रहमी इसको नहीं कहते कि कोई सिला रहमी करे तो तभी तू सिला रहमी करेगा, कोई सिला रहमी करे तो तभी तू सिला रहमी करेगा। फरमाया नहीं, ये सिला रहमी नहीं। सही बुखारी के अंदर 5991 नंबर की हदीस है, उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लैसल वासिलु बिल मुकाफई, फरमाया कि सिला रहमी ये नहीं है कि बदले में सिला रहमी करे। कोई सिला रहमी कर रहा है तो तभी तो सिला रहमी करे, वलाकिन और लेकिन अल वासिलु लजी इदा कुतियत रहमहु वसलाहा, फरमाया कि सिला रहमी ये है कि कोई इसको तोड़ता है तो तू उसको मिलाता है। सिला रहमी की तारीफ यह है। फरमाया अगर एक को, एक दोस्त, एक आपका भाई, आपका रिश्तेदार आपसे सिला रहमी करे, उसके जवाब में आप भी सिला रहमी करें, फरमाया ये तो बदला है, ये तो एहसान का बदला, एहसान है। सिला रहमी क्या है? फरमाया सिला रहमी यह है कि तेरा भाई, तेरा अजीज, तेरा रिश्तेदार को रिश्ते को तोड़ता है। जाइए हदीस पढ़ लें, सही बुखारी, जो रिश्तेदारी को तोड़े, अल्लज़ी इज़ा क़ुतियत, के जो तोड़ देता है, अल्लज़ी इज़ा क़ुतियत रहमहु, के जो इस सला रहमी को काटे तोड़े,
وصلها تو کیا کرتا ہے کہ اس کو جوڑتا ہے وہ توڑتا ہے اور تو جوڑتا ہے جس نے یہ کام کیا اس نے صلہ رحمی کی ہے بھائی نے توڑا رشتہ داروں نے توڑا اور تو کہتا کہ نہیں میں جوڑوں گا میں ملوں گا میں احسان کروں گا میں صلہ رحمی کروں گا جب تو نے یہ کیا ہے تو یہ صلہ رحمی کہلاتی اور اگر تو یہ کہے بھائی ہے باپ اور اس کے علاوہ دیگر رشتہ دار انہوں نے احسان کیا اس کا بدلہ تو یہ بدلہ ہے احسان کا بدلہ ہے بدلہ ہے آگے سنیے ایک شخص آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کر شکایت کی یہ حدیث بھی ذرا غور سے سنیے گا آپ کے بہت سے سوالوں کا جواب اس حدیث کے اندر ہے جو میں بیان کرنے لگا ہوں اس حدیث کو بھی پورے توجہ کے صحیح مسلم کی یہ روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور آ کر نہ شکایت کرنے لگا کہنے لگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے کچھ رشتہ دار ہیں میں ان کے ساتھ جوڑتا ہوں وہ توڑتے ہیں میں ان کے ساتھ ملاتا ہوں وہ کاٹتے ہیں یہاں تک کہ میں ان سے پیار محبت اور شفقت سے بولتا ہوں وہ مجھے آگے سے گالیاں دیتے ہیں برا بھلا کہتے ہیں میں ان سے محبت اور شفقت سے پیش آتا ہوں وہ میرے ساتھ جہالت سے پیش آتے ہیں میرے ساتھ بد سلوکی کرتے ہیں سنیے گا ایک ایک بندہ سنیں یہ آپ کے سوالوں کا جواب اس حدیث کے اندر ہے کانوں کی کھڑکیاں کھول کے اور دلوں کے بند دروازوں کو کھول کے اس حدیث کو سنیے گا وہ صحابی شکایت کیا کر رہا ہے رشتہ دار بد سلوکی کرتے ہیں گالیاں دیتے ہیں لڑتے ہیں میرے ساتھ برا معاملہ کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اب ان کے ساتھ کیا کروں میں جوڑوں وہ کاٹیں میں پیار سے پیش ہوں وہ لڑیں بکواسات کرتے ہیں بد سلوکی کرتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جواب دیا آپ ارشاد فرماتے ہیں لئن کنت کما قلت فرمایا کہ اگر تو ایسا ہی ہے جیسے تو نے کہا فکأنما تصفهم المل فرمایا کہ اگر ایسا ہی ہے جیسے تو کہہ رہا ہے تو گرم راکھ ان کے منہ کے اندر ڈال رہا ہے وَلَا يَزَالُ مَا كَمِنَ اللَّهِ ظَهِيرٌ عَلَيْهِمْ مَا دُمْتَ عَلَى ذَلِكَ فرمایا جب تک تو اس چیز پر قائم رہے گا اللہ کی طرف سے ایک مددگار تیرے ساتھ رہے گا جب تک تو یہ کام کرتا رہے گا کہ وہ تیرے ساتھ کاٹیں تو جوڑے وہ تیرے ساتھ برا سلوک کریں اور تو ان کے ساتھ ملے وہ بد سلوکی کریں بد زبانی کریں تو پھر بھی پیار کا محبت کا شفقت کا اظہار کرے گا تو فرمایا ان کے منہ کے اندر تو گرم راکھ ڈال رہا ہے اور اپنے لیے تو یہ موقع پیدا کر رہا ہے کہ اللہ کی طرف سے اس رحمان کی طرف سے ایک مددگار تیرے ساتھ ہوگا وہ مددگار کون ہے وہ فرشتہ ہے فرشتے کا ساتھ چاہیے فرشتے کا ساتھ چاہیے تو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آئے پیار سے پیش آئے محبت سے پیش آئے اور گرم راکھ ان کے منہ میں ڈالنا اس کی تعویل جو محدثین نے کی ہے کہتے ہیں اس سے مراد کہ تو انہیں انجام بد سے دوچار کر رہا ہے کہ کل قیامت کے دن انہیں اس کا حساب دینا ہوگا کیا تو اس بات پر راضی نہیں ذرا سمجھیں نقطہ سمجھیں کیا تو خود بدلہ لے کر غور کیجئے گا رب کعبہ کی قسم ہے اگر عقل ہے شعور ہے سمجھ ہے تو سمجھے اس بات کو آپ یہ بدلہ لے کر اپنے اعمال کو ضائع کر کے خود بھی جہنم کی طرف جانا چاہتے ہیں یا یہ چاہتے ہیں کہ اس معاملے میں آپ حسن سلوک سے پیش آ کے معاملہ اللہ کی سپرد کر دیں اور آپ کا رب کل قیامت کے دن آپ کے اوپر کیوں ہی ساری زیادتیوں کا اس سے بدلہ لے لے انتقام لے لے اللہ کا انتقام لینا بہتر ہے یا تیرا انتقام لینا بہتر ہے کس بات پر راضی ہو اللہ کا انتقام لینا بہتر ہے یا اسے کو ٹھیک ہے بھائی تو کر کل قیامت کے دن تو جانے تیرا رب جانے تو جانے اور تیرا رب جانے تو جو زیادتیاں کر رہا ہے کل اللہ سے پائے گا تو کہ تجھے یہ بات پسند نہیں ہے کہ اگر تو یہ رویہ اختیار کر لے تو تیرے ساتھ ایک فرشتہ اللہ مقرر کر دے اللہ رب العزت تیرے ساتھ فرشتے کو مقرر کرے تیری وہ حفاظت کرے کیا تجھے یہ بات پسند نہیں ہے
क्या तुझे ये बात पसंद नहीं है कि तू अपने आप को जहन्नम की आग से बचा ले? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। एक और मसला होता है बाज़ुकात, वो भी बयान कर देता हूँ। बाज़ुकात कोई बड़ी पेचीदा बात हो जाती है और उस पेचीदा बात की वजह से बंदा कहता जी नहीं, अब नहीं बन सकते। बाज़ुकात कोई ऐसी पेचीदा हरकत हो जाती है कि उस इंतहाई खौफनाक और इंतहाई बुरी बात की वजह से रिश्तों के अंदर दरारें ऐसी पड़ जाती हैं कि एक दूसरे की शक्लें भी बंदा नहीं फिर देखता। और जनाब मिसाल दो भाई हों, दोनों भाई टूट गए, अब दोनों भाइयों की भी आपस में नफरत, दोनों भाइयों की बीवियों की भी आपस में नफरत, दोनों भाइयों की औलादों की भी आपस में नफरत, यहाँ तक कि ये नफरतें मरते दम तक एक दूसरे के साथ ही चली जाती हैं और उनकी औलादें भी फिर आपस में कभी जिंदगी में नहीं मिलती। और अगर कोई कभी आकर कहे आओ मिल लो भाई, हमारे बाप नहीं मिले तो हम कैसे मिलेंगे? क्या ख्याल है? यही होता है ना, कहते जी हमारे बाप ही नहीं मिले थे तो हम कैसे मिलेंगे, नहीं मिलेंगे। अब सुनिए एक वाक्या और उस वाक्य की पेचीदगी को जरा देखिएगा, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह का हुक्म भी देखिएगा। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो, उनका एक खाला का बेटा, सगा भाई नहीं, कौन है? खाला का बेटा, खालाजाद भाई मिस्ताह बिन उफाल, मैं तो दस में काल नहीं सुनने देता किसी को, बिल्कुल नहीं सुनने देता। तवज्जो करें इधर, किसी की काल है तो वो मेरा भाई बाहर जाके सुन ले, सुने तवज्जो कीजिएगा। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का खालाजाद भाई मिस्ताह बिन उफाथा, वो भी सहाबी रसूल है रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जब उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उन पर अल्ज़ाम लगा, और वो अल्ज़ाम भी आप जानते हैं, वो अल्ज़ाम कोई छोटा सा अल्ज़ाम था हैं? कितना बड़ा अल्ज़ाम था, सदीका कायनात, नबी की बीवी, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो ताहिरा मुताहिरा, वो सदीका हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा, अल्जाम लगा उस बुराई का, तो मिस्ताह वो भी शिकार हो गया लोगों के उस फितने में मुबतला हो गया, तो मिस्ताह वो भी अपनी जुबान पर कुछ ऐसी बातें करने लगा, कहने लगा कि हाँ आयशा ने कुछ ऐसा मादल्ला किया है। अब अल्ज़ाम किस पर लग रहा है, अल्ज़ाम किस पर रख रहा है, भला ये नुक्ता गौर से समझिएगा। अल्ज़ाम हजरत आयशा पर, आयशा कौन के जिसके ऊपर जिब्राइल आमीन आए और आकर मोहम्मद करीम से कहें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा को मेरी तरफ से सलाम कहें, और जिस आयशा को हजरत जिब्राइल सलाम कहते थे उस आयशा पर अल्जाम लगा, और अल्जाम लगाने वालों में मिस्ताह बिन उफाथा भी शामिल है। इतनी अजीम औरत और अल्लाह के नबी की सारी बीवियों से ज़्यादा चहती और प्यारी बीवी, अल्लाह अकबर, के जहाँ आखिरी वक्त अल्लाह के नबी ने गुजारा उस पर अल्ज़ाम लगाया। अब मिस्ताह खालाजाद भाई है अबू बकर सिद्दीक का, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब हज़रत आयशा की बरात, हज़रत आयशा के मुतालिक कुरान में अल्लाह ने आयतें नाजिल कर दी और बता दिया कि आयशा जो है वो इस गुनाह से पाक है, और इसको इफ्कुन अजीम अल्लाह ने कुरान में करार दे दिया, बहुत बड़ा बोहतान करार दे दिया। हजरत आयशा की तहारत को अल्लाह ने कुरान में बयान कर दिया और वो आयतें नाजिल कर दी कि जो क्यामत तक पढ़ी जाएंगी। तो अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह ताला उन्होंने उस मौके पर फिर एक बात कही, क्या कहा? कहने लगे कि आज के बाद मैं मिस्ताह इसके ऊपर कोई खर्च नहीं करूंगा। क्यों? मिस्ताह जब हिजरत करके मक्का से मदीना आया था तो इंतहाई मफलूकुल हाल, गरीब मस्कीन फकीर किस्म का, तो अबू बकर सिद्दीक ने कफालत उठाई, उसको खर्चा देते थे, उसकी जरूरत हाजत को पूरा करते थे,
लेकिन जब मिस्ताका अल्जाम अबू बकर सिद्दीक की बेटी पर हजरत आयशा पर आप गुस्से में आए, कहने लगे इतना बड़ा जुर्म मिस्ता ने किया है, इसने ख्याल ना किया मैंने इसके साथ सिला रहमी की, मैं इसको दे इसको खाने को पीने को पहनने को इसको देता रहा, इसने जुल्म किया मेरी बेटी पर, इसने इल्जाम लगाया और बेटी भी कौन वो भी आपको पता चल गया, लिहाजा कसम खा ली कि मैं मिस्ता के ऊपर अब आज के बाद खर्च नहीं करूंगा। सुनिए, खालिक कायनात को यह बात पसंद नहीं आई। सूरह नूर और सूरह नूर की आयत नंबर 22 अल्लाह ने यह आयत उतार दी, फरमाया वला यातली उलुल फजल मिनकुम वसा अन युतू उलिल कुरबा वल मसाकीन वल मुहाजरीन फी सबीलिल्लाह, फरमाया तुम में जो फजल वाले और वसत वाले हैं उनके लायक ये बात नहीं है कि वो ये कहें कि हम जो हैं अपने इन रिश्तेदारों को जो मस्कीन हैं मुहाजर हैं फकीर हैं हम इनको नहीं देंगे, इनके लायक ये नहीं कि ये ऐसी बात कहें, बल्कि क्या होना चाहिए, फरमाया वल याफू वल यस्फहू अला तुहिब्बूना अन यग़फिर अल्लाह लकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम, फरमाया चाहिए कि दरगुजर करो माफ कर दो, क्या तुम ये नहीं चाहते कि तुम्हारा गफूर रहीम रब तुमको बख्श दे तुमको माफ कर दे। अल्लाह ने ये आयत नाजल कर दी, जब अल्लाह ने ये आयत नाजल की अबू बकर सिद्दीक पुकार उठे, काला अबू बकर बला वल्लाह इन्नी उहिब्बु अन यग़फिर अल्लाह ली, सही बुखारी के अंदर कहते हैं अल्लाह ऐ मेरे रब क्यों नहीं, मैं अबू बकर ये चाहता हूं कि तू मुझे बख्श दे मुझे माफ कर दे, मैंने मिस्ता का जो खर्चा रोका था मैं आज से शुरू करता हूं। अब मुझे बताओ कि इससे बड़े भी कभी कोई मामलात कभी हो, जी मेरे भरा ने ना मैंने एक दफा गाली देती सी, मैं नहीं बोलना देना, ना बोल भाई है? और मेरे भरा ने एक दफा मेरी महफिल में इंसल्ट कर दी थी, इस इंसल्ट से बड़ी इंसल्ट है तो ना बोल भाई, इस इंसल्ट से बड़ी है तो ना बोल भाई है? मेरे भाई ने मेरा माल खा लिया था, मैं नहीं बोलना उसका, ना बोल भाई माल खा लिया तेरा। मेरे भाई ने एक दफा मुझे गाली दी थी जी, ना भाई ना बोल फिर तो, अब से चीजें अपने सामने रखो। ला इस जुर्म के बावजूद अल्लाह ने इस बात को बर्दाश्त नहीं किया। अब मुझे ये बता अल्लाह बड़ा है या तू बड़ा है? अल्लाह तुम माफ करे, हजरत आयशा मुझे बता उसका मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कितना बुलंद मकाम अल्लाह के यहाँ, लेकिन आयशा पर इल्जाम लगाने वाले रब ने माफ कर दिया। रब माफ कर दे और बंदा बंदे को माफ ना करे, तुझ माफ नहीं करते तो मेरे भाई ये तकब्बुर है, ये अकड़ है, और इस अकड़ को और इस तकब्बुर को अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा। अल्लाह बातें और भी, टाइम बहुत हो गया, तो मेरा ख्याल है अगर हम समझें तो इतनी बातें भी काफी हैं, कभी और जरूरत है तो घंटा और लगा लेते हैं, हैं? लगा लो। अच्छा चलो, अगर समझ लें तो इतनी भी बातें ठीक है। लिहाजा मेरे दोस्तों मेरे अजीजों, मत देखें कि आपके किसी भाई ने आपके साथ क्या किया है, आपके रिश्तेदार ने आपके साथ क्या किया है, मत देख, मत जाए इन चीजों की तरफ। आप सिला रहमी करें इस सोच के साथ कि मैं ये चाहता हूं कि मेरा रब मुझे माफ कर दे, जैसे यहां अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि मैं ये पसंद करता हूं अय्यगफिर अल्लाह ली, कि मेरा अल्लाह जो है वो क्या करे, वो मुझे माफ कर दे, मैं ये पसंद करता हूं। अगर आप भी ये पसंद करते हैं कि आपका अल्लाह आपको माफ कर दे, आपका अल्लाह आपको बख्श दे, आपका अल्लाह आपको जहन्नम से बचा ले, तो जन्नत पाने के लिए क्या ख्याल है अपने दिल से नफरतों को और इस बोझ को निकाल नहीं सकते? और जिसका मतमय नजर जन्नत होगा अल्लाह की कसम वो अपने दिल को साफ कर लेगा, और जिसका मतमय नजर जन्नत नहीं है वो अपने दिलों के अंदर यूं ही कदूरते रखेगा। मैं अल्लाह से दुआ करता हूं सबसे पहले अपने लिए फिर आपके लिए कि या अल्लाह हमारे दिलों को साफ कर दे, या अल्लाह हम अपने भाइयों से अपनी बहनों से अपने रिश्तेदारों से अपने माँ बाप से या अल्लाह हम उनके साथ सिला रहमी करें, उनके साथ हुस्ने सलूक के साथ प्यार पेश आएँ, उनके साथ मोहब्बत से पेश आएँ। अल्लाह हमारी मदद फरमा दे इस मामले में, हमारे दिल बड़े कमज़ोर हैं और शैतान का हमला बड़ा पुरजोर है, या अल्लाह तेरी मदद अगर ना तो हम इस मामले में कामयाब नहीं हो सकते। अल्लाह हमारी मदद कर कि हम अपने इस रिश्तेदारी के मकाम को पहचानें, रिश्तेदारी का जो मकाम है जो मरतबा है अल्लाह उसको पहचान
जानने के बाद हम इसको जोड़ें, हम इसको तोड़ें ना, चाहे आज ही अपने उन रिश्तेदारों से मिलें, उनको सलाम करें, जैसे जब वो अब्दुल्ला बिन मसूद ने उठा दिया ना एक बंदे को, एक रवायत में अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला उठा दिया, वो बंदा गया भागा भागा, 2 साल हो गए थे अपनी फूफी के साथ लड़ा हुआ था, 2 साल जाकर अपनी फूफी को मिला और सलाम किया, माफ़ी मांगी। फूफो कहने लगी 2 साल तूने मेरा पता नहीं किया, आज कैसे याद आ गया? कहने लगा मुझे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आज सुनी है, सहाबी रसूल ने मुझे अपनी महफल से, अपनी मजलिस से उठा दिया, कहा कि उठ जा इस महफल से, कि जिस महफल में ऐसा शख्स बैठा हो कि जो रिश्तेदारी को तोड़ने वाला हो तो वहाँ पर अल्लाह की रहमत नहीं नाजल होती, इसलिए मुझे उठा दिया गया, मैं माफ़ी मांगने आया हूँ, क्योंकि इतना बड़ा जुर्म है, इतना बड़ा गुनाह है, मुझे मालूम नहीं था, लिहाजा मुझे माफ कर दे। तो हम भी चाहें, अगर कोई हमारे अंदर है ईमान, तो हमें भी चाहिए कि हम भी अपने रिश्तेदारियों के मामले को देखें। अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको समझने को अमल की तौफीक दे। चलते चलते आखिरी बार फिर मेरे जहन में आ गई, बंदा यह सोचता है कि मैं झुकूंगा तो बड़ा बुरा बन जाऊंगा, मैं झुकूंगा तो क्या हो जाएगा, शैतान के वसवसा आपको डालेगा, शैतान कहेगा तुम तो हक पर थे, अगर तुम झुक गए तो वो समझेंगे कि तू ना हक था, हम हक हैं, लिहाजा तेरा ये झुकना तेरे लिए जिल्लत और रुसवाई होगी। सुन ले वल्ला है, जो अल्लाह की तरफ नजर रखे और अल्लाह की खातिर झुकेगा, अल्लाह की कसम खाकर इस मिंबरे रसूल पर बैठकर रब्बे काबा की कसम खाकर कहता हूँ, अपने ईमान का इजहार करता हूँ, जो अल्लाह के लिए झुकेगा अल्लाह उसको कतान जलील नहीं करेगा, बल्कि ऐसी इज्जत देगा कि जिसके मुतालिक इसने सोचा भी नहीं होगा। जो अल्लाह के लिए झुकेगा अल्लाह उसको क्या देगा, इज्जत देगा और दिल का करार और दिल का सुकून देगा। जाए जरा तजुर्बा करके देख लीजिए, अल्लाह तुम्हें जलील नहीं होने देगा कि जिसकी खातिर ये तू कदम उठाएगा, और पहल कर, पहल तू पहल कर, पहल करके अपने रब को राजी कर ले। इसलिए कहते हैं जो इस मामले में पहल करेगा जन्नत पाने में भी पहल होगी, और जन्नत पाने में भी तो जिसको जन्नत पहले चाहिए ना वो पहले कदम उठा ले, और जिसको भी नहीं चाहिए वो पीछे रखे और सोचता रहे, वो सोचता रहे। मतलब बातें और भी मेरे जहन में आती जा रही हैं, वो भी बताए दूँ, बड़ी ज़रूरी है असल में। अगर दो भाई आपस में, दो दोस्त भी अगर आपस में बोलें ना तो उनकी इबादत अल्लाह कबूल नहीं करता। दो दोस्त तो अगर दो भाई आपस में ना बोलें, और सुन, नमाजें पढ़ने वाले, रोजे रखने वाले, हज करने वाले, यहाँ से शापर उठाए होते हैं, हर हफ्ते यहाँ पर रश लगा होता है, बसें भरी होती हैं, कितने चले हो जी, उमरा करने चले हैं, हैं? अच्छा जी जाओ जी उमरा करने, हज उमरे दौड़े लगी हुई, नमाजें दाढ़ियाँ लंबी, शलवारें टखनों से ऊपर, बड़े दीनदार, वाह वाह बल्ले बल्ले माशाल्लाह, रिश्तेदारों के साथ मामला, माँ जी मेरी बनती नहीं भाई के साथ, इसलिए बोलचाल बंद है, 2 साल से 3 साल से 4 साल से 5 साल से बोलचाल बंद है। सुन ले, अल्लाह के नबी फरमाते, एक बालिश्त भी उस बंदे की कोई इबादत अल्लाह की बारगाह में नहीं जाती, अल्लाह कोई इबादत कबूल नहीं करता कि जो अपने किसी दोस्त से, जो अपने किसी भाई से, जो अपने किसी रिश्तेदार से अपनी बोलचाल को बंद करके बैठा है, न उसकी नमाज, न उसका रोजा, न उसका हज, न उसकी ज़कात, कोई इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं है। अल्लाह समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाई से दीन के बारे में लड़ाई है तो मैं क्या करूँ? दीन का मामला ऐसा है, ये एक बड़ा अहम सवाल है, कि हुब है तो किसके लिए? अल्लाह के लिए। और बुग्ज है तो किसके लिए? वो अल्लाह के लिए। दीन के बारे में लड़ाई अगर तो अकीदे का मसला है, वो मुशरिक है, काफिर है, तो उस हवाले से उसके साथ आपका जिदाल, आपका लड़ना, वो भी हिकमत के साथ, प्यार और अच्छे अंदाज के साथ हो, क्योंकि तो अल्लाह क्या हुक्म देता है कुरान में, उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमत वल मौइज़ातिल हसना, कि अल्लाह की राह की तरफ भी बुला अगर उसको तो वो कैसे अच्छे तरीके, और अगर लड़ना भी पड़े वजादिलहुम बिल्लती अहसन, अगर लड़ना भी पड़े तो वो भी अच्छे तरीके से उनके साथ
लड़ाई, यानी लड़ाई कैसी, ओ भाई ऐसा ना कर, के कुफर है, ये शिर्क है मेरे भाई, क्यों नहीं तू मानता मेरी बात, ये नहीं, और मानो मेरी नहीं तो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। लड़के ये लड़ाई का अंदाज ना हो, अच्छे तरीके से उसको इस्लाम समझाते रहें, दीन की तरफ बुलाते रहें। और अगर फिर भी आप समझते हैं कि अब ये अल्लाह का नहीं बनता, समझाने के बावजूद फिर आप उससे अच्छे तरीके से अलग हो जाएं कि मेरे भाई तेरा और मेरा ताल्लुक और रिश्ता दीन के लिए है, और अगर तू नहीं मानता तो मैं उस अल्लाह की खातिर तुझसे नाराज हो रहा हूँ। ये मामला इस तरह हो, वैसे नहीं जैसे हमारे कुछ लोग डांगा सोटे चुक लेने, वैसे ना हो। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह मुबारक हज़रत बीबी खदीजा के साथ किसने पढ़ाया था? ये निकाह जो है, जैसे बाज़ तफसीर की किताबों में है कि उस वक्त अबू तालब ने जो है ये निकाह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पढ़ाया था, अबू तालब ने। और उस वक़्त अभी चूँकि इस्लाम का कोई ऐसा ऐलान नहीं किया गया था और निकाह उस तरह इजाब व कबूल होते थे जिस तरह इजाब व कबूल आज भी किया जाता है, तो अबू तालब ने गालिबन ये निकाह जो है हज़रत खदीजा का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पढ़ाया था। तो दुआ करें अल्लाह ताला हम सबको नसीहतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दुआ अना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।